हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई स्मार्ट का क्लच प्लेट और गियर नहीं लगता है, गियर में प्रॉब्लम होता है, वो आप लोग को दिखाता हूँ कैसे क्या प्रॉब्लम होता है। ये चीज़ देख, तो ये गियर शिफ्टर ये वाला ये टूट गया था, ये नया डाला हूँ। अब ये इससे गियर कभी कभी नहीं छोड़ेगा। एक एक पहला गियर लगाता तो दूसरा पे भागता, तीसरा लगाता चौथे पे चला जाता था। गियर यानी कि रुकता ही नहीं था। हमने अभी ये असेंबली फिट किया है, अभी लगाएंगे, गियर सेट करेंगे, सेट कर दिए हैं, अभी क्लच फिट करेंगे। मैं देखा था ऐसे ही होने का। लो गैस, देखो ये क्लच का वार्सल, ठीक है। ये हो गया इसका पुल्ली, इसी पे करेंगे घुमाता है। ये क्लच ड्राइव हो गया, ये करेंगे के अटैच रहता है व्हील में, और इसके अंदर ऐसे ऐसे वार्सल आता है सर। एक ये पतला वाला वार्सल, फिर 2 कट वार्सल होता है इसके अंदर। थोड़ा ग्रीस दे दो, एक ग्रीस थोड़ा लगा लेने का इसे, क्योंकि ये वार्सल होता है ना, ये वार्सल इसके अंदर बैठता है, वो थोड़ा प्लेन नहीं रहने का, ठीक है। उसके बाद आ जाओ क्लच प्लेट, ये हो गया क्लच प्लेट, इसके अंदर एक प्रेशर प्लेट, असेंबली सेट। ये देखो, एक पहले क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट। चार क्लच प्लेट आता है इसमें, 3 प्रेशर प्लेट आता है। कितना आता है? 3। अभी ऐसे करके हमको लगाना है, ध्यान रखना है। 3 एक वाले खांचे में डालना है, और एक ये वाला खांचे ग्रुप, ये वाला ग्रुप है, इसमें 3 और ये वाला में 1, टोटल हो गया 4। ओके, ये हो गया इसका वार्सल, ये हो गया इसका नट। हम ऐसे लगाएंगे इसको। थोड़ा किसी ने मार दिया है बोल्ट को मारना के नहीं, इससे बोल्ट खराब हो जाता है। ऐसे पुल्लर लगाने का, ऐसे पकड़ने का, ऐसे टाइट करने का, हैंडल। मोहम्मद पूरा इंजन पकड़ो, मोहम्मद इंजन पकड़ो। क्या बोलते हैं यार, इसको पकड़ो दबा के, एकदम फुल टाइट दबा के, देखता हूँ दबा के। आराम से देखो इधर छोड़ दो, ये हो गया टाइट। अभी इसमें ऐसे 4 वाट्स लाते हैं। बोल्ट निकाल के दे, बोल्ट निकाल के दे रहे जल्दी जल्दी, बोल्ट निकाल के दे जल्दी जल्दी। 4 ये हो गया प्लेट, ये हो गया बोल्ट। जल्दी जल्दी लगाएंगे हम।
इसके अंदर स्प्रिंग रहता है, इसको अंदर बराबर से बैठाने का। बैठ गया। एक ही साइड नहीं टाइट करना है, बराबर साइड टाइट करना है, नहीं तो ये एल्युमिनियम होता है, कट हो जाता है। इधर कपड़ा लगा लेने का इससे। हाँ बताओ। ये हो गया बेरिंग, इस पे क्लच वर्क करता है। ओके गाइस, ये हो गया रोटर, रेक्टर हो गया ये। इसके अंदर होल होता है, इससे करेंट में ऑयल जाता है। इसे मार रखा है बहुत। देख हमारे से तो हमारा अंदर सही से बैठेगा जाके। सामान नहीं है। इधर व्हील है ना, व्हील लेके डाल लो ना। मार्केट है दे अरे क्लीन करके डालना है। नहीं क्लीन, एकदम अच्छा है। बस डाल दो डाल दो। हाँ घूमता है। अभी नहीं, अभी नहीं। एक सेकंड वीडियो बना रहा है अभी। वायरल हो जाएगा। वायरल बना देगा बिजनेस भाई को। ये 4 बोल्ट, एक और बोल्ट किधर गया? कितना स्टार दिया ना, स्टार दिया ना मैंने। वो कितना क्या वो नहीं है, ये दूसरा है। 4 बोल्ट। इंग्लिश भाई वायरल होएगा, दुकान खुलेगा, बाद में हम लोग भी इंग्लिश भाई का पास जाके काम कर सकते हैं ना, है ना इंग्लिश भाई? हाँ, है तो और हम लोग बनाने का नहीं होगा तो इंग्लिश भाई बनाए ना बस। बाद में इंग्लिश भाई भी सेट कर, जैसे बाइक लेके कार लेके घूमेगा हम लोग को ऊपर गिरेज को छोड़ के, क्या है? सही है ना इंग्लिश भाई? अरे सब ऐसे, जैसा तुम है वैसे हम लोग है, हाँ। सब बराबर रहेंगे।
कोई मालिक नहीं, कोई कुछ नहीं, सब वर्कर तो सब मालिक। हाँ। जिंदगी में कभी भी ऐसे मत सोचना है हम मालिक है, नहीं। मालिक बन के भी लेबर बन के रहने का। हाँ। कितना भी बड़ा मिस्त्री कभी भी बन जाओ, हाँ। ये मत सोचना कि मैं बड़ा मिस्त्री है, तो कभी भी सोचना कि नहीं मैं छोटा है सबसे, तभी कामयाब होता है। घमंड नहीं करने का। हाँ। घमंड किया तो गया काम से। घमंड किया तो गया। जब हमारा भगवान घमंड नहीं किया तो हम लोग तो एक इंसान आदमी है भाई, हम कौन है घमंड करने वाला। देखो कल प्लेट फिट हो गया, बात करते करते मेरा कुछ ना। 11 मिनट हो गया वीडियो। हाँ? 11 मिनट हो गया। रुक रुक रखो। इसमें ग्रीस डालो। हाँ। इतने पोय नहीं, कुठला पोते नहीं। हाँ। सामान का दो। हाँ। जिंदगी कुछ नहीं है भाई। हो गया कल प्लेट फिटिंग, क्लच कवर टाइट,